All right, friends, now you refer your question number 4. Question number 4, aap jara dekhe, question book mein, and your page number 35 from question book, question number 4, page number 5.5 from solution book. Question number 4, page number 35 from question book. Question number 4, page number 5.5 from solution book. In an engineering company, the factory overhead are recovered on a fixed percentage basis of direct wages, and admin overheads are absorbed on a fixed percentage on factory cost. इसका मतलब factory overhead आपका recovery rate कैसे निकलेगा बोलो friends? It means factory overhead divided by wages into 100. और admin overhead आपका निकलेगा recovery rate equal to admin overhead divided by works cost into 100. ये wages से divide होगा और ये इससे. In an engineering company, the factory overheads are recovered on a fixed percentage basis on direct wages, and admin overhead are absorbed on a fixed percentage basis of factory cost. The company has furnished the following data relating to two jobs undertaken by it in a period. Direct material cost आपको दे रखा है 54,37,500. Direct wages 42,000, 30,000. Selling price आपको दे रखा है. Profit percentage 10% on total cost, 20% on total cost. आपसे पूछा गया है computation of percentage recovery rates of factory overhead and admin overheads. Calculation of amount of factory overheads, admin overheads and profit for each of the two jobs. Okay. Number 3 आपसे पूछा गया, using the above recovery rate, fix the selling price of job number 103, the additional data being direct material, direct wages and profit. पहले अपने से पूछा गया है फ्रेंड्स, कंप्यूटेशन ऑफ परसेंटेज रिकवरी रेट ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड एंड एडमिन ओवरहेड. दिस इज योर आंसर नंबर 1. आंसर नंबर छोटू 1. आंसर नंबर छोटू 1. ऑल राइट फ्रेंड्स, आंसर नंबर छोटू 1. Computation of percentage of recovery rate of factory overheads and admin overhead. It means statement showing percentage of recovery rates, percentage of recovery rates. Okay, पहला आप ले लीजिए friends, this is your A. Factory overheads, this is recovery rate equal to factory overhead divided by wages into 100. And for that ke liye you refer note number 1. B, admin overheads recovery rate equal to admin overhead divided by works cost into 100. क्या बोला है? Factory cost और works cost one of the same. आप इसको factory cost भी लिख सकते हैं. Admin overhead factory cost. Okay, and उसके लिए you refer note number
वन। ये क्लियर हुआ कि नहीं फ्रेंड्स? नोट नंबर वन, ठीक है। अब आप आ जाइए फ्रेंड्स आंसर नंबर टू। आंसर नंबर टू, स्टेटमेंट शोइंग जॉब कॉस्ट शीट। स्टेटमेंट शोइंग कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड, एडमिन ओवरहेड एंड प्रॉफिट। तो उसके लिए अपने को जॉब कॉस्ट शीट बनाना पड़ेगा। दिस इज जॉब कॉस्ट शीट। दिस इज जॉब नंबर 101, जॉब नंबर 102। फर्स्ट डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल 54,037,500, डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट वेजेस डायरेक्ट लेबर वन ऑफ द सेम 42 एंड 30,000, टाइम कॉस्ट 54 + 42 96,000, 37.5 + 30 67,500। यहाँ तक फ्रेंड्स एनी प्रॉब्लम? आपको डायरेक्टली दे रखा है, दो जॉब है अपने पास, एक जॉब 101 है, एक जॉब 102 है। डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट कॉस्ट में डायरेक्ट मटेरियल है अपने पास 54, 37,500, डायरेक्ट वेजेस 42, 30, प्राइम कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट आपके पास 96 एंड 67,500, ठीक है। देन यू गो टू सेकंड, इज ए इनडायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट में सबसे पहला फैक्ट्री ओवरहेड को मिलेगा फ्रेंड्स एट फैक्ट्री ओवरहेड्स। ओके, नोट वन, आपको मिलेगा फैक्ट्री कॉस्ट। देन सेकेंड एडमिन ओवरहेड्स, नोट नंबर वन। टोटल कॉस्ट, प्रॉफिट फाइनली आपको मिलेगा सेल्स। प्रॉफिट सेल्स 166,650, 128,250, सही है सुनो। परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट टोटल कॉस्ट, इट मींस इफ योर कॉस्ट इज 100, दिस इज योर 10 एंड दिस इज योर 110, ओके। सो प्रॉफिट विल बी 166,650 into 10/110 and this comes to 15,150 and this comes to 151,500, 128,250, ये आपका 100, ये आपका 20 और ये आपका 120, ये आपका 100 था 10 और ये आपका 110। आपको एक्सप्लेन करने के लिए, एग्जाम में आप नहीं लिखेंगे तो अभी चलेगा। इट मींस 128,250
250 into 100 divided by 120 will be 106875. आप ऐसे भी ले सकते हैं 106875, उसका 20% is 21375, ये आपका आ जाएगा सही आंसर। ये आपने कैसे निकाला, आपको सेल्स दे रखा है बराबर, कॉस्ट आपका 100, प्रॉफिट 10, 110, कॉस्ट 100, ये 20, 120, सही आंसर। सो 110 इज दिस, तो व्हाट इज 100, 120 इज दिस, व्हाट इज, एंड देन 10% एंड 20%। अब आपके पास ये इंफॉर्मेशन नहीं है, व्हाट इज योर फैक्ट्री ओवरहेड्स, वो आपके पास नहीं है, फैक्ट्री ओवरहेड आपके पास नहीं है। दूसरा, आपके पास एडमिन ओवरहेड भी नहीं है, आपके पास एडमिन ओवरहेड भी नहीं है। दिस इज योर डायरेक्ट कॉस्ट एंड दिस वन इज योर इनडायरेक्ट कॉस्ट। नाउ फ्रेंड्स, बहुत ध्यान से आपको देखना है करके ना। अब आप आ जाइए फ्रेंड्स, दिस इज योर नोट नंबर वन। नोट नंबर वन, फैक्ट्री ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू एफ, एडमिन ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू ए। फैक्ट्री ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू एफ एंड एडमिन ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू ए, सही है। सुनो, अब आप आ जाइए, देखिए आपके पास प्राइम कॉस्ट क्या दे रखा है 96,000 और एफ आपका इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। सपोज अगर एफ को हम क्या बोल रहे हैं, फैक्ट्री ओवरहेड, फैक्ट्री ओवरहेड किस पे मल्टीप्लाई होगा, ऑन डायरेक्ट वेजेस, किससे मल्टीप्लाई होगा, डायरेक्ट वेजेस। कैसे लिखेंगे इक्वेशन, इट मींस आपका प्राइम कॉस्ट है 96,000, ये आपका क्या हो गया, दिस इज योर प्राइम कॉस्ट प्लस। अब फैक्ट्री ओवरहेड कैसे निकालेंगे, इट मींस वेजेस इनटू रिकवरी रेट। वेजेज आपका कितना है, वेजेज है आपका 42,000 और 42,000 को एफ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फैक्ट्री ओवरहेड। अब ये सब मिलके आपका हो जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट प्लस फैक्ट्री ओवरहेड मिलके क्या हो जाएगा, फैक्ट्री कॉस्ट। इट मींस 96,000 प्लस 42,000 एफ इंटू ए, ये आपका क्या हो जाएगा, एडमिन ओवरहेड। क्योंकि फैक्ट्री कॉस्ट में ये आपका फैक्ट्री कॉस्ट आ गया था, फैक्ट्री कॉस्ट में अगर एडमिन ओवरहेड ऐड कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एडमिन ओवरहेड। अब हमारे पास फैक्ट्री कॉस्ट है, हमारे पास एडमिन ओवरहेड, तो हमें क्या मिलेगा, इसे टोटल कॉस्ट, एंड टोटल कॉस्ट भी 151,500। ये सबसे इम्पोर्टेंट है यार, ये अगर आपको इक्वेशन समझ में आ गई तो दोनों क्वेश्चन में आपको दिक्कत आएगी नहीं। क्या बोल रहा है फ्रेंड्स, पहला इस जो प्राइम कॉस्ट आपको दे ही रखा है, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट वेजेस, देन वेजेस मल्टीप्लाई बाय एफ, एफ हम लोगों ने क्या एज्यूम किया है, फैक्ट्री ओवरहेड, तो वेजेस इनटू किया तो फैक्ट्री ओवरहेड, प्राइम कॉस्ट फैक्ट्री ओवरहेड मिलके फैक्ट्री कॉस्ट। नाउ ये फैक्ट्री कॉस्ट में ये आपका पूरा फैक्ट्री कॉस्ट है, उसमें अगर मैं ए से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, एडमिन ओवरहेड, और ये टोटल हो जाएगा मेरा ये। इट मींस और इसको सिंप्लीफाई करूं तो 96,000 प्लस 42,000 एफ प्लस 42,000 एफ ए इक्वल टू 151,500 और 42,000 एफ प्लस 42,000 एफ ए, सॉरी वापस से ले लो आप, देखो ये 96,000 प्लस 42,000 एफ प्लस
96,000 A plus 42,000 FA equal to 151,500. Then और इसको सिंप्लीफाई किए तो 42,000 F 96 को माइनस कर देंगे यहां से ना, 96,000 A प्लस 42,000 FA इक्वल टू 151,500 माइनस 96,600 विल बी 151,500 माइनस 96,000 इज 55,500. सही है सर. 42,000 F प्लस 96,000 A प्लस 42,000 FA इक्वल टू 55,500. दिस इज योर इक्वेशन नंबर वन. ये वाला पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है. ये आपको क्लियर हुआ या नहीं? दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. ये वाला पार्ट आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. सही है सुना मैं. बोलो ये किसका हो गया इक्वेशन आपका? जॉब नंबर 101. अब आप आ जाइए, दिस इज योर जॉब नंबर 102. व्हाट इज द प्राइम कॉस्ट? इट मींस 67,500 प्लस आपका है 30,000 एफ प्लस 67,500 प्लस 30,000 F इंटू A इक्वल टू आपका कॉस्ट आ रहा है 106,875. देन 30,000 F प्लस 67,500 A प्लस 30,000 FA इक्वल टू 106,875 माइनस 67,500 is 39,375. सही है सुनो फ्रेंड्स. 30,000 F प्लस 67,500 प्लस 30,000 FA इक्वल टू 39. ये आपका हो गया सेकेंड इक्वेशन. ओके अब सॉल्व करने के लिए सब कुछ इसको मल्टीप्लाई कर दिया 1.4 से, क्योंकि दोनों को एक को तो इक्वल करना पड़ेगा. तो 42,000 डिवाइडेड बाई 30,000 इज 1.4. इट मींस 42,000 एफ प्लस 67,500 इंटू 1.4 इज 94,500 ए प्लस 42,000 FA equal to 39,375 into 1.4 is 55,125. Equation को solve किया, it means आपका 42 cancel, it means 96,000 minus 94,500 is 1,500 A. ओके ये 42 कैंसिल. 55,500 माइनस 55,125 इज 375. सही है सुनो फ्रेंड्स, राइट. ओके तो ए इक्वल टू आपका ए इक्वल टू हो जाएगा A इक्वल टू 375 डिवाइडेड बाई 1500. इट मीन्स 375 डिवाइडेड बाई 1500 इज 0.25 और 25% और 25%. सही है सर.
सही है सुन, परफेक्टली क्लियर। अब आप आराम से समझ लीजिए इसको ना। ऐसे ही हमने सेकंड का ले लिया है 96,600, आपको क्या दे रखा है लीजिए 96,000 राइट। अब आप आ जाइए सेकंड वाले का, हमने कैसे लिया, दिस इज 67,500 मेरा क्या दे रखा है प्राइम कॉस्ट, 30,000 मेरा वेजेज है इनटू एफ कर दिया तो फैक्ट्री ओवरहेड 67,500 30,000 एफ इनटू ए इक्वल टू दिस। अब दोनों को सॉल्व करने के लिए इसको मल्टीप्लाई कर दिया और फ्रेंड्स इसके बाद ही आपका सॉल्व हो के आ गया 1500 A 375। ओके एंड इसका मतलब योर एडमिन ओवरहेड इज 25% ऑफ वर्क्स कॉस्ट और फैक्ट्री कॉस्ट। सही है सुन, परफेक्टली क्लियर हो रहा है। आप इसको इक्वेशन में डाल दो आप करके ना, इक्वेशन में अगर डालेंगे तो कैसे होगा, ये आपको क्लियर हुआ कि नहीं फ्रेंड्स बोलो प्रॉपर। तो ए का वैल्यू क्या आ रहा है अपना 0.25, ठीक है ए का वैल्यू आ रहा है 0.25, इट मींस आपका 42,000 एफ प्लस 42,000 एफ प्लस 96,000 इंटू 0.25 इन प्लस 42,000 एफ इंटू 0.25 42,000 एफ इंटू 0.25 सही है सुनो फ्रेंड्स, समझ में आ रहा है इक्वेशन आपको 25 इक्वल टू आपका वैल्यू क्या दे रखा था 55,500 इक्वल टू 55,500 42,000 एफ प्लस इट मीन्स 96,000 इंटू 0.25 24,000 प्लस 42,000 इंटू 0.25 10,500 एफ इक्वल टू 55,500 ओके सो 42,000 प्लस 10,500 इज 52,500 एफ इक्वल टू 55,500 माइनस 24,000 इज 31,500 सो एफ इक्वल टू 31,500 डिवाइडेड बाय 52,500 इज 0.6 और 60% और 60% सही है सुनो। अब आप मुझे बताइए फ्रेंड्स कहीं से आपको कोई भी पॉइंट अगर क्लियर नहीं हो रहा है तो प्लीज टेल मी करके। ये हम लोगों ने क्या किया, एक सिंपल इक्वेशन हम लोगों ने लिया था भाई, आपको क्या दे रखा है कि फैक्ट्री ओवरहेड है, फैक्ट्री ओवरहेड परसेंटेज को मैंने क्या एज्यूम किया है, फैक्ट्री ओवरहेड परसेंटेज को मैंने एज्यूम किया है एफ, फैक्ट्री ओवरहेड परसेंटेज को मैंने क्या एज्यूम किया है एफ। इसका मतलब मेरा प्राइम कॉस्ट तो है ही मेरे पास, डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर मेरे पास कितने थे 96,000 42,000। अगर मेरा ये एफ की जगह 10% होता तो उसको मैं वेजेस से मल्टीप्लाई करता तो 42,000 इंटू एफ, तो ये मेरा हो गया वेजेस इंटू ये फैक्ट्री ओवरहेड हो गया, ये मेरा प्राइम कॉस्ट हो गया और ये मिलकर मेरा हो गया फैक्ट्री कॉस्ट। नाउ फैक्ट्री कॉस्ट फैक्ट्री ओवरहेड मिलके प्राइम, ये फैक्ट्री कॉस्ट इंटू ए आपका एडमिन ओवरहेड और ये मिलके आपका ये हो जाएगा टोटल कॉस्ट। सिमिलरली हम लोगों ने सेकेंड इसको और सिंप्लीफाई किया तो 96,000 दिस इज ए 96,000 ओके सो 96,000 42,000 एफ 96 इंटू ए 42,000 एफ ए इक्वल टू 151,500 सिंप्लीफाई किया 42,000 एफ 96,000 ए 42,000 एफ ए इसमें से माइनस कर दिया ये आ गया आपका 67,500 ये हो गया आपका सिमिलरली। इसका मतलब आपका एडमिन ओवरहेड है 25% एंड आपका फैक्ट्री ओवरहेड है आपका फैक्ट्री ओवरहेड है
आपका फैक्ट्री ओवरहेड है 60%, आपका जो फैक्ट्री ओवरहेड है वो 60% है ऑफ वेजेस। अब इसको आप वेरीफाई भी कर सकते हो आंसर को, फैक्ट्री ओवरहेड क्या बोल रहा है, 60% ऑफ 42,000 एंड 30 का 60% एंड 25% ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट। इट मींस 42,000 इंटू 0.6 इज 25,200 प्लस 96,000 इज 121,200 का 25% इज 30,300 एंड इफ यू एड 121,200 इज 151,500 67,500। इट मीन्स 30,000 इंटू 60% इज 18,000। 67,500 प्लस 18,000 इज 85,500। 85,500 इंटू 85,500 का 25% इज 21,375। 85,500 प्लस 21,375 विल बी 106,870। आपका आंसर नंबर वन आपका हो जाएगा इज 60%, रेफर नोट नंबर वन, और ये आपका हो जाएगा 25%, रेफर नोट नंबर वन। सही है सर, परफेक्टली क्लियर होना। ये सम को आप दो बार, तीन बार, चार बार करिए, तभी जाके आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। ओके, अब इसी के बेस पे आप जरा देखिए, दिस इज योर जॉब नंबर 103। इट मींस दिस इज योर आंसर नंबर 3 statement showing job cost sheet, statement showing job cost sheet, job number 103. First, direct material, direct labor, prime cost, indirect cost, factory overhead, factory cost, admin overhead, total cost, profit, sales. What is the direct material cost? 24. What is the direct labor cost? 20,044. Using the above recovery rate, it means 60% of 20,000, it means 12,056. 25% of 56, 14,000, 70,000. What is the profit? 12.5% on selling price. So if selling price is 100, your profit is 12.5, so your cost is 87.5.
70,000 into 12.5 divided by 87.5. 70,000 into 12.5 divided by 87.5 is 10,000. Your sales price will be 80,000. Okay friends, क्या बोल रहे हैं? Direct material 24, direct labor 20, total is this. Indirect cost factory overhead 60%, 12,000, 56. Admin overhead 25%, 56, this 70,000. Then profit 70 का this 10,000 and sales 80,000. सही है सर, परफेक्टली क्लियर। गुड, एग्जैक्टली सेम प्रैक्टिस कराता हूं आपको। क्वेश्चन नंबर 5 जरा देख लीजिए। क्वेश्चन 5 पेज नंबर 36 इन क्वेश्चन बुक। सही है सुना। ऑलराइट, एंड देन सॉल्यूशन बुक में है क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 एंड पेज नंबर 5.6 इन सॉल्यूशन बुक। क्वेश्चन बुक एंड सॉल्यूशन। सही है सर, परफेक्टली क्लियर। क्या बोल रहा है? इन फैक्ट्री द एक्सपेंसेस ऑफ फैक्ट्री आर चार्ज ऑन ए फिक्स्ड परसेंटेज बेसिस ऑफ वेजेस एंड ऑफिस ओवरहेड एक्सपेंस आर कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ परसेंटेज ऑफ वर्क्स कॉस्ट। द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन सप्लाइड टू यू, फाइंड आउट द परसेंटेज ऑफ फैक्ट्री एंड एडमिन। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, फैक्ट्री एंड इसके लिए सेम फैक्ट्री ओवरहेड क्या हो गया आपका, फैक्ट्री ओवरहेड डिवाइडेड बाय वेजेस इनटू 100, और एडमिन के लिए सेम प्रीवियस सम जैसा एडमिन ओवरहेड फैक्ट्री कॉस्ट इनटू 100। ये दोनों आपको आंसर निकाल के देने, लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले बनाना पड़ेगा कॉस्ट सी। इट मीन्स इसके लिए आपको बनाना पड़ेगा, इट मीन्स फर्स्ट दिस इज योर आंसर नंबर 5। स्टेटमेंट शोइंग रिकवरी रेट, रिकवरी रेट फैक्ट्री ओवरहेड इक्वल टू फैक्ट्री ओवरहेड डिवाइडेड बाई वेजेस इंटू 100। रिफर नोट नंबर 1, रिकवरी रेट ऑफ एडमिन ओवरहेड इक्वल टू एडमिन ओवरहेड फैक्ट्री कॉस्ट इंटू 100। रिफर नोट नंबर 2। यस फ्रेंड्स, पहले आपने क्या किया, स्टेटमेंट शोइंग रिकवरी रेट, रिकवरी रेट फैक्ट्री ओवरहेड इक्वल टू फैक्ट्री ओवरहेड वेजेस 100, दिस इज योर नोट नंबर 1। रिकवरी रेट एडमिन ओवरहेड, एडमिन ओवरहेड फैक्ट्री कॉस्ट इंटू 100, एंड दिस इज योर नोट नंबर 2। अब वापस से वही आप पहले कॉस्ट शीट बना लीजिए फ्रेंड्स, पहले अपन कॉस्ट शीट बना लेते हैं। इट मीन्स ऑर्डर 1, ऑर्डर 2,
statement showing cost sheet. Say yes or no. Okay, first direct cost, direct material 12,500, 18,000 rupees. Direct wages 10,000, 14,000. Prime cost 22,500, 32,000. बोलो यस सुनो परफेक्टली क्लियर हो गया, यहाँ तक आपको क्लियर हुआ है। पहले अपने को दे ही रखा डायरेक्टली, डायरेक्ट मटेरियल इज गिवन है, डायरेक्ट वेजेस इज गिवन है, यानी गो टू इनडायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट में फैक्ट्री ओवर है नोट नंबर टू, आपको क्या मिलेगा, फैक्ट्री कॉस्ट देर एडमिन ओवरहेड टोटल कॉस्ट नोट टू चार्ज प्रॉफिट एंड This will be your sales 42,961,880, 10% profit on cost. So suppose if your cost is 100, your profit is 10, your selling price is 110. This is your 100, this is your 12. This is your 112. Okay. It means your 42,900 divided by 110 into 100 is 39,000. 39,000 का 10% 3,900. 61,880 into 100 divided by 112, 55,250 into 12%, 6,630. Say yes or no, friends. यहाँ तक आपको क्लियर हुआ कि 55,250 and 39,000. It means your ये आपको सेल्स दे रखा है, अगर आपका कॉस्ट 10 है, प्रॉफिट 10, 110, 100, 12, 112, 42,900 is 110, what is 100, this, 61,880 is 112, what is 100, this, then add this, say yes or no. अब आपके पास बचा ये वापस वही सेम, अभी अपन ने जो प्रीवियस सम में किया था कि मल्टीप्लाई, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ऐप से तो ये आ जाएगा फैक्ट्री ओवर, और उसको मल्टीप्लाई करेंगे ए से तो आपको ये आ जाएगा। बोलो यस और नो फ्रेंड्स, उसको अगर उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा, अगर इससे ये करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। इट मींस दिस इज योर नोट नंबर
नोट नंबर टू, फैक्ट्री ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू एफ, एडमिन ओवरहेड रिकवरी रेट इक्वल टू ए। सही है सर, अब बताइए आप क्या बोल रहे हैं। 22 22,500, दिस इज वॉट योर प्राइम कॉस्ट, ठीक है। वेजेस 10,000 इंटू एफ, ये आपका क्या हो गया फैक्ट्री कॉस्ट। 22,500 प्लस 10,000 एफ इक्वल टू 39,000। इज दिस क्लियर? ये आपका क्या हुआ, ये आपका हुआ प्राइम कॉस्ट प्लस ये आपका क्या हो गया फैक्ट्री ओवरहेड। इट मीन्स वेजेस मल्टीप्लाई बाय रिकवरी रेट। अब ये दोनों मिलके आपके हो गए फैक्ट्री कॉस्ट। इट मीन्स ये आपका हो गया फैक्ट्री कॉस्ट इनटू एडमिन इक्वल टू एडमिन ओवरहेड, और मिलके आपका हो गया टोटल। सही है, सुनो परफेक्टली क्लियर है, बोलो एकदम प्रॉपर आपको आइडिया आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और इसको सिंपल किया, इट मीन्स 22,500 प्लस 10,000 एफ प्लस 22,500 ए प्लस 10,000 एफ ए इक्वल टू 39,000। सो 10,000 एफ प्लस 22,500 ए प्लस 10,000 एफ ए इक्वल टू 39,000। 39,000 माइनस 22,500 इज 16,000। सही है, 22,500 10,000 एफ ए इक्वल टू दिस विल बी योर इक्वेशन वन। क्या हो जाएगा बोलो, इक्वेशन वन। अब इक्वेशन टू को कैसे लेंगे फ्रेंड्स? इक्वेशन वन आपका हो गया, इक्वेशन टू आप ले लो। इक्वेशन टू क्या है, 32,000 प्लस 14,000 एफ प्लस 32,000 प्लस 14,000 एफ इंटू ए इक्वल टू 55,250। सही है, सुनो, इट मीन्स 14,000 एफ, इसको और ऐसे ले लो, इट मीन्स 32,000 प्लस 14,000 एफ प्लस 32,000 ए प्लस 14,000 एफ ए इक्वल टू 55,250। 14,000 एफ प्लस 32,000 ए प्लस 14,000 एफ इक्वल टू
250 minus 32,000 is 23,250. 14,000 F plus 32,000 A plus 14,000 F A equal to 23,250. Say yes. Okay, ये आपका हो जाएगा equation 2. अब दोनों को solve कर लीजिए. क्या करेंगे? Means दोनों को solve कर लीजिए, right? So पहले repeat कर लेते हैं. 10,000 F plus 10,000 F plus 22,500 A plus 10,000 F A equal to 16,500. And second equation आपका ये clear हुआ कि friends 14,000 F plus 32,000 A plus 14,000 F A equal to 55,250. Okay, now suppose this you multiply by 1.4. ये आपका equation 1 था, ये आपका equation 2, ये आपका इक्वेशन 3. क्योंकि 14,000 डिवाइडेड बाय 10,000 तो 1.4 आता है. डिवाइड करेंगे तो 14,000 एफ 10,000 इंटू 1.4 देन 22,500 इंटू 1.4 31,500 ए प्लस 14,000 एफ ए इक्वल टू 16,500 इंटू 1.4 23,100. See, yes, this get cancelled, this get cancelled. 32 minus 31,500 is 500 A equal to 55,250 minus 23,100. Say yes or no, friends. We'll check. So this is 23,250. This is 23,250. Okay, so equal to 150 and A equal to 150 divided by 500 is 0.3 or 30%. Okay, perfectly clear. Now you can put the value in equation 1. 10,000 F plus 22,500 into 0.3 plus 10,000 F into 0.3 equal to 16,500. 10,000 F plus 22,500 into 0.3 6,750. Then 3,000 F equal to 16,500. 10,000 F plus 6,750. Okay, so 16,500 minus 6,750 is 9,750 and 13,000 F. So F equal to 9,750 divided by 13,000 is 0.75 or 75. आपका
फाइनल आंसर विल बी ए. ए इज फैक्ट्री ओवरहेड इज 75% एंड दिस वन इज 30%. And you can verify your answer. It means 7500 14000 into 0.75 is 10500. 32 + 10500 is 42500 into 30% is 12750. 22500 7500 is 30,000 and 30%. The final answer will be this is 75% and this is, say yes, perfectly clear. Yes or no? Perfectly clear or no? Look, proper friends, आपको आइडिया आ रहा है? और एक अच्छा सम देख लीजिए फ्रेंड्स. दिस इज योर क्वेश्चन नंबर सिक्स पेज नंबर 36 from question book. And question number 6, page number 5 point, page number 5.8 from solution book. बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स. अब फिर देखिए ना, एक ही पार्ट आपका क्लियर हो जाएगा. राइट, ए फैक्ट्री हैज थ्री प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स. ए फैक्ट्री हैज थ्री प्रोडक्शन डिपार्टमेंट. देखिए जरा, ए फैक्ट्री हैज थ्री प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स. द पॉलिसी ऑफ द फैक्ट्री इज टू रिकवर द प्रोडक्शन ओवरहेड ऑफ एंटायर फैक्ट्री. पूरी फैक्ट्री के लिए एक ही रेट रहेगा एंटायर फैक्ट्री, बाय अडॉप्टिंग ए सिंगल ब्लैंकेट रेट. एक ही रेट रहेगा बेस्ड ऑन परसेंटेज ऑफ टोटल फैक्ट्री ओवरहेड टू टोटल फैक्ट्री वेजेस. इसका मतलब आपका रिकवरी रेट निकलेगा बजटेड फैक्ट्री ओवरहेड डिवाइडेड बाय बजटेड वेजेस इनटू 100. और ये भी कौन सा, टोटल बजटेड एंड टोटल बजटेड. ओके, ये आपको दे रखा है. The details of one of the representative job produced during the month are as under. Job number CW7803. Department machine assembly packing, direct material cost, direct wages cost, direct labor hours, machine hours. The factory adds 30% of the factory cost to cover admin and selling. Number one. Calculate the overhead absorption rate as per the current policy of the company and determine the selling price of job number CW7083. Suggest any suitable alternative method of absorption of factory overhead and calculate the overhead recovery rates based on the method so recommended by you. Determine the selling price of job CW7083 based on the overhead application rates calculated in above. Calculate the department wise and total under or over recovery of overheads based on the company's current policy and methods recommended by you. ऊपर से नीचे तक आए कुछ समझ में नहीं आया. ऊपर से नीचे तक हम लोग आए कुछ समझ में नहीं आया. कुछ समझ में नहीं आया तो क्या करेंगे फ्रेंड्स, यू स्टार्ट विद द नेम ऑफ गॉड. पहले क्लास की तरफ देखने का, आपको लगेगा हम साथ साथ सब क्या लगेगा हम साथ साथ हैं. तो पहला आप निकालिए फ्रेंड्स, गो वन बाय वन. पहले रिक्वायरमेंट देखें, कैलकुलेट द ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट एज पर करंट पॉलिसी. करंट पॉलिसी क्या है, यू टेक द टोटल फैक्ट्री ओवरहेड एंड डिवाइडेड बाय टोटल वेजेस. सो दिस इज योर आंसर नंबर वन.
statement showing, statement showing overhead absorption rate. It means absorption rate equal to budgeted overhead divided by budgeted wages into 100. What is the budgeted overheads and what is the budgeted wages? अब देखो, आपको दे रखा है department, direct material, direct wages, factory overhead. Factory overhead budget में क्या क्या दे रखा है आपको? 360,000 plus 140,000 plus 125 divided by what is the budgeted wages? 80,000, 350,000 and 70,000. It means your total will be 360 plus 140 plus 125, 625 and 80 plus 350 plus 70 is 5 lakhs into 100. 625 divided by 500 into 100 and this comes to 125%. This will be your answer number 1. क्या पूछा है फ्रेंड्स अपने से? देखो जरा, फर्स्ट आंसर क्या पूछा है? कैलकुलेट द ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट एज पर करेंट पॉलिसी ऑफ द कंपनी एंड डिटरमाइन द सेलिंग प्राइस फॉर जॉब नंबर CW7083. आपका रिकवरी रेट क्या आ गया? 125%. दिस इज योर आंसर नंबर 1 एंड आंसर नंबर 1 का आपका क्या हो गया? पार्ट 1 स्टेटमेंट शोइंग ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट एब्जॉर्प्शन रेट इक्वल टू बजटेड ओवरहेड बजटेड वेजेस इनटू 100. बजटेड ओवरहेड आपको दे ही रखे हैं, बजटेड वेजेस आपको दे रखी है, ओके. और बजटेड ओवरहेड बजटेड वेजेस इनटू 100 करेंगे तो आपका क्या आ गया? 125%. ओके, अब आप आ जाइए फ्रेंड्स स्टेटमेंट इसका पार्ट 2 आप करिए. इट मीन्स statement showing job cost sheet. जॉब नंबर है अपना 7083. फर्स्ट दीजिए डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर, प्राइम कॉस्ट, इनडायरेक्ट कॉस्ट, फैक्ट्री ओवरहेड, फैक्ट्री कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल. अब डायरेक्ट मटेरियल में आपको क्या दे रखा है फ्रेंड्स? 1200 प्लस 600 प्लस 300. डायरेक्ट मटेरियल आपको क्या दे रखा है? देखो जॉब नंबर 7083 के लिए, जॉब नंबर 7083 के लिए मटेरियल 1200, लेबर 600, ओवरहेड 300 इज 2100 बराबर. वेजेस 240 प्लस 360 प्लस 60. 240 प्लस 360 प्लस 60 इज 660, 2760. राइट, फैक्ट्री ओवरहेड 125% ऑफ 660 इंटू 1.25 इज
825 प्लस 2760 इज 3585. देन एड एडमिन सेलिंग प्रॉफिट 30% ऑफ 3585 ओके इनटू 30% इज 1075.5 प्लस 3585 सही है सुना 3585 प्लस 1075.5 इज 4660. ये आपका क्या हो जाएगा सेलिंग प्राइस. क्या दे रखा है फ्रेंड्स अपने को, अपने को डायरेक्ट मटेरियल दे रखा है, अपने को डायरेक्ट वेजेस दे रखा है, अपने को प्राइम कॉस्ट आ गया, इनडायरेक्ट कॉस्ट फैक्ट्री ओवरहेड 825 अपने को फैक्ट्री कॉस्ट आएगा, एडमिन ओवरहेड ये आ जाएगा और सेलिंग प्राइस. परफेक्टली क्लियर हो प्रॉपर. अब आ जाइए फ्रेंड्स अपने को सजेस्ट एनी सुटेबल अल्टरनेटिव मेथड्स ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ द फैक्ट्री ओवरहेड एंड कैलकुलेट द ओवरहेड रिकवरी रेट्स बेस्ड ऑन मेथड्स सो रिकमेंडेड बाय यू. आपने जो रिकमेंड किए हैं, आपको रिकमेंड करने हैं सुटेबल अल्टरनेटिव मेथड्स. अब देखो यहाँ पे तीन डिपार्टमेंट हैं, एक मशीन, एक असेंबली और एक पैकिंग. तो हम क्या सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई मशीन को यू टेक ऑन द बेसिस ऑफ मशीन आर्स, मशीन को यू टेक ऑन द बेसिस ऑफ मशीन आर्स एंड असेंबली और पैकिंग को यू टेक ऑन द बेसिस ऑफ लेबर आर्स. ठीक है, तो अपना ऑल्टरनेटिव मेथड्स फॉर रिकवरी हो जाएगा. सो दिस विल बी योर आंसर नंबर 2. दिस इज योर statement showing absorption rate, statement showing absorption rate, recovery rate, उसको same ही बोलते हैं. मैंने आपको first lecture में बताया था आपको proposed, okay? डिपार्टमेंट सबसे पहला मशीन, इट मींस रिकवरी रेट आपका होगा बजटेड ओवरहेड डिवाइडेड बाय बजटेड मशीन आवर्स. ओके अब आप देखिए आपके बजटेड ओवरहेड्स मशीन डिपार्टमेंट के कितने हैं. मशीन डिपार्टमेंट के बजटेड ओवरहेड हैं 360,000 और बजटेड मशीन आवर्स हैं, मशीन आवर्स आपको दे रखे हैं बजटेड मशीन आवर्स आपके हो जाएंगे फ्रेंड्स, बजटेड मशीन आवर्स आपके हो जाएंगे 80,000. इट मीन्स आपका रिकवरी रेट आएगा 360 डिवाइडेड बाई 80,000 इज 4.50 पर आवर. ये आपका आ गया 4.50 पर आवर. ओके अब आप आ जाइए फ्रेंड्स सेकेंड इज असेंबली. योर रिकवरी रेट विल बी बजटेड ओवरहेड divided by budgeted labor hours, budgeted overhead divided by budgeted, क्योंकि अपने से पूछे हैं उन्होंने right, propose पूछा है आपसे. तो अपना current method तो percentage वाला तो current method है, units का कोई detail नहीं है अपने पास, days, weeks, year का कोई detail नहीं है. तो हम क्या recommend कर सकते हैं कि भाई machine को you recover on the basis of machine hours and others को you recover on the basis of लेबर आर्स. तो व्हाट आर द टोटल ओवरहेड्स, 1,40,000 डिवाइडेड बाय
बजटेड लेबर आवर्स 1 लाख, इट मीन्स आपका रिकवरी रेट हो जाएगा 1.4। एंड देन पैकिंग रिकवरी रेट इक्वल टू, इट मीन्स बजटेड ओवरहेड डिवाइडेड बाई बजटेड लेबर आवर्स। बजटेड ओवरहेड्स हमारा है 1,25,000 एंड बजटेड लेबर आवर्स है हमारे पास 50,000, सो दिस कम्स टू 2.5। तो ये आपका हो जाएगा आंसर नंबर 2 कंप्लीट। सजेस्ट एनी सुटेबल अल्टरनेट मेथड्स फॉर एब्जॉर्प्शन ऑफ द फैक्ट्री ओवरहेड्स एंड कैलकुलेट द रिकवरी रेट्स बेस्ड ऑन द मेथड सो रिकमेंडेड बाय यू। आपने जो रिकमेंड किया है उसके हिसाब से आपका 2.5। अब इसके बेस पर वो क्या पूछ रहा है अपने से थर्ड में कि थर्ड आंसर डिटरमाइन द सेलिंग प्राइस अगेन, इट मीन्स आंसर नंबर 3, दिस इज योर स्टेटमेंट शोइंग, स्टेटमेंट शोइंग जॉब कॉस्ट शीट, स्टेटमेंट शोइंग जॉब कॉस्ट शीट जॉब नंबर 7083। दिस इज योर डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल, व्हाट इज द डायरेक्ट मटेरियल इज 1200 प्लस 600 प्लस 300 2100। देन डायरेक्ट लेबर आपका 240 प्लस 360 प्लस 60 इज 660, दिस इज योर प्राइम कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट 2760। इनडायरेक्ट कॉस्ट फैक्ट्री ओवरहेड, ओके मशीन असेंबली पैकिंग, कितने आवर्स हम लोगों ने यूज किए हैं फ्रेंड्स 180 120 40, 180 मशीन आवर्स, 120 लेबर आवर्स, 40 लेबर आवर्स। एंड व्हाट इज द रिकवरी रेट, रिकवरी रेट 4.5 1.4 and 2.5, so this will be your factory overhead, it means 180 into 4.5 is 810, 120 into 1.4 is 168, 40 into 40 into 2.5 is 100, it means 810 plus 168 plus 100 is 1078. Okay, so factory cost ये आपका 1078 plus 2760 is 3838. Then admin, selling and profit 30% of 3838. 30% will be 1151.4 and this will be your selling price of 4989.4. So yes, perfectly clear. This is your statement showing, statement showing job cost sheet, job number is direct material, direct labor, after prime cost, ये आपका मशीन आर्स, एक्चुअल आर्स, रिकवरी रेट, आपका टोटल ओवरहेड एंड देन एडमिन, सेलिंग एंड प्रॉफिट। इज द वन ऑफ द बेस्ट क्वेश्चन फॉर नाउ, दैट वन ऑफ द बेस्ट क्वेश्चन फॉर दैट। बोलो यस और नो फ्रेंड्स, ओके। एक लास्ट पार्ट आपका और बचा है, ये आप जरा बहुत ध्यान से देख लीजिए, लास्ट पार्ट इज ए फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट आपका बचा। कैलकुलेट द डिपार्टमेंट वाइज एंड टोटल और अंडर और ओवर रिकवरी ऑफ ओवरहेड्स बेस्ड ऑन कंपनीज करंट पॉलिसी एंड मेथड्स रिकमेंडेड बाय यू। मैंने आपको क्या बताया था, अंडर रिकवरी क्या होगा, अगर आपने 100 रुपए पे किए 120 रिकवर कर लिया तो ओवर रिकवरी होगा, 100 पे किए 80 रिकवर हुआ तो अंडर रिकवरी होगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम। इट मीन्स क्या पूछ रहा है,
It means statement showing under or over recovery of overheads. Statement showing under or over recovery of overheads. Department actual overhead recovered overhead and result. Machine assembly packing. What are the overheads? 390 given है friends. देखो जरा actual overhead देखो question में 390, 84,000 and 135,000. Machine assembly packing 390. 84, 135. या अब आपको कितना टोटल ओवरहेड हो गया आपका 390 प्लस 84 प्लस 135 609 ये आपने पे किया 609 आपने पे किया। अब पहले मेथड में आप क्या बोल रहे हो कैसे आपको रिकवर करना है। पहले मेथड में था 125% ऑफ वेजेस। सो व्हाट इज योर एक्चुअल वेजेस क्वेश्चन में देखिए आप आपका एक्चुअल वेजेस क्या है। एक्चुअल वेजेस हर डिपार्टमेंट का डिपार्टमेंट 1, 2, 3 का एक्चुअल वेजेस देखिए जरा क्वेश्चन में। एक्चुअल वेजेस आपको क्या दे रखा है। एक्चुअल वेजेस आपको दे रखा है 96,000 एक्चुअल वेजेस 270,000 एंड एक्चुअल वेजेस 90,000। ओके यहाँ पे आप क्या आ जाएंगे मशीनर्स 96,000 यहाँ पे आप क्या आ जाएंगे लेबर आवर्स 90,000 यहाँ पे आप क्या आ जाएंगे लेबर आवर्स 60,000। सही है सुनो 96, 90 एंड यहाँ पे आएगा 125% यहाँ पे क्या आएगा 4.5, 1.4 एंड 2.5। ये रिकवरी रेट अपन ने निकाला था फ्रेंड्स ये रिकवरी रेट अपन ने निकाला था कि नहीं निकाला था बोलो। इट मींस 96,000 इंटू 1.25 आपका क्या आएगा 1,20,000 ओके माइनस 3,90,000 आपका 2,70,000 का क्या हो जाएगा आपको अंडर रिकवरी क्योंकि आपने पे कितना किया है आपने पे किया है 390 रिकवर हुआ ओनली 120 पे किया है याद है ना ओवरहेड में टू बैंक कितना आएगा 390 वाई रिकवरी क्या आएगा 120 लॉस हो गया 270 2,70,000 इंटू 1.25 337,500 पे किया है 84,000 इट मींस 253,500 विल बी ओवर रिकवरी देन 90,000 इंटू 1.25 इज 112,500 पे किया है 135 लॉस ऑफ 22,500 टोटल रिकवर हुआ 5,70,000 अपने को लॉस हो जाएगा 39,000 अंडर रिकवर 120 प्लस 37.5 प्लस 112.5 आपका 570 रिकवर हुआ और आपको लॉस हो गया 39 इट मींस 270 प्लस 22,500 माइनस 253.5 39
अब आ जाइए आप 96,000 × 4.5 = 4,32,000 देन 90,000 × 1.4 = 1,26,000 एंड 60,000 × 2.5 = 1,50,000 इट मीन्स टोटल रिकवरी 432, 126 and 150 = 708 ठीक है पे किया 390 रिकवर हुआ 432 इट मीन्स 42,000 आपका ओवर रिकवरी देन 84 less 126 = 42,000 ओवर रिकवरी एंड 135, 150 = 15,000 is a over recovery. So over recovery 42 + 50 = 90. यह बताइए करेंट में क्या था आपका करेंट में आपको वेजेस से लेना था 125% इसमें प्रपोज्ड में आपको इससे लेना ये आपका हो गया करेंट और ये आपका हो गया प्रपोज्ड और ये आपका था करेंट करेंट में आपको ये आ रहा है और प्रपोज्ड में दैट्स इट ओके प्रैक्टिस करना पड़ेगा फ्रेंड्स आपको एक बार देख के आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका काम हो जाएगा ओके थैंक यू